दादी माँ के नुस्खे खांसी पर काबू पाने के घरेलू इलाज। शहद का एक चम्मच जिसमें एंटी माइक्रोबियल खुसूसियात हैं। 2 सबसे मशहूर रवायती इलाज में से एक अदरक जिसमें सोजिश की खुसूसियात हैं। 3 हल्दी और इसमें मौजूद करक्यूमन जो सोजिश को दूर करने की खुसूसियात रखता है। आप उसे सुनहरी दूध की शक्ल में ले सकते हैं, खांसी में बहुत मदद करता है। 4 पीपरमेंट जो गले को बहुत अच्छी तरह से ठीक करता है। 5 गड़ जिसमें एंटी अलर्जक खुसूसियात हैं, भीड़ और गले को आराम देता है। 6 भाप लेना, अगर आपको खांसी या जुकाम है तो भाप लेने से बहुत फायदा होता है।